माँ, आपका कॉल आ रहा है, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए माँ, वरना आपका कॉल कट जाएगा। माँ, कोई आपसे बहुत ही जरूरी बात करना चाहते हैं, इसलिए आपको कॉल किए हैं। प्लीज आप कॉल उठा लीजिए माँ, वरना आपका कॉल कट जाएगा। माँ जी, आपका कॉल बहुत ही देर से आ रहा है, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। माँ जी, आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है, आप कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा।